Hi friends, in continuation of session 1, we'll start with session 2 of chapter number 4, Chemical Kinetics. In last session, we discussed about what actually means by rate of reaction, average rate of reaction, and instantaneous rate of reaction. Now it's time to discuss which are the factors affecting the rate of reaction. It is almost same to 11th standard chapter number 7, Equilibrium. Lesch-Atlew's principle. आपको वहां पे भी बताया गया था कि which are the factor which directly affect on equilibrium. So almost same factors यहां पे भी applicable होंगे. So that we'll start the point, the factor affecting on rate of reaction. The important factor which affect the rate of chemical reactions are, सबसे पहले nature of reactant, second the concentration of reactant. See, here in case we are not interested into this product formation. Why? Just because rate of reaction is directly depending on the reactant concentration, whether increases or decreases. So the concentration of reactant, next most important 3 and 4, that is temperature, and fourth is pressure for the gaseous reaction only, effect of catalysis and influence of radiation. Means this is somewhat new, that is influence of radiation during this reaction. If any radiation are irradiated, then you apply some amount of kinetic energy, reactions becomes fast. So these are the factor which directly affect the rate of reaction. Means by increasing or decreasing this parameter, rate of reactions change ho jayega. Next we start with the point, dependence of rate of reaction on a concentration. एक एक करके term discussion करते हैं. First concentration की बात करते हैं. It is found experimentally the rate of reaction is directly proportional to the concentration of reactant, and thus the general reaction A of A plus B of B gives C of C plus D of D. याद कीजिए chemical kinetics से पहले equilibrium, ये reaction हमने generalize किया था and Kp and Kc पढ़ा था. So Kp Kc equation, Kc याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, C raised to C, D raised to D, divided by A raised to A, B raised to B. Kp, P stands for pressure, pressure किसके लिए होता है, gaseous system के लिए. Kc stands for solid and liquid, and P stands for gaseous species. So gaseous species के लिए हम क्या करते थे, pressure term लिखते थे, Kp for the concentration for solid and liquid. So this is Kp and Kc. So almost यहाँ पे अगर मुझे रेट लिखना तो मैं रेट कैसे लिख सकता हूँ, रेट इज प्रोपोर्शनल टू द a टू द पावर a, b टू द पावर स्मॉल b, और रेट इज प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट कौन, यू हैव अ k, दैट इज a टू द पावर स्मॉल a, b टू द पावर स्मॉल b. सो वंस अगेन वी स्टार्ट, इट इज फाउंड एक्सपेरिमेंटली द रेट ऑफ रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ reactant. जो मैंने यहाँ पे बताया, rate is directly depending on a to the power a, b to the power b. For thus generalize the equation a of a, b of b, c of c, d of d, where small a and small b are the coefficient or number of moles of reactant, while in case small c and small d are the coefficient or the number of moles of the product. Capital A and capital B are the reactant, capital C and capital D are the product. So rate is proportional to the A to the power X, B to the power Y, or rate is nothing but R is equal to K, A to the power X, B to the power Y. Most important thing, where X and Y may or may not be equal to A and B. जरूरी नहीं है X and Y, A and B दोनों सेम हो. मीन्स यहां पे मैंने लिखा ए टू द पावर ए, बी टू द पावर बी, और यहां पे मैं लिख रहा हूं ए टू द पावर एक्स, बी टू द पावर. जस्ट बिकॉज रेट ऑफ रिएक्शन कैन बी मेजर बाय द एक्सपेरिमेंटली, ये तो थियोरेटिकल रिप्रेजेंटेशन हो गया, जो भी कोएफिशिएंट गोज टू द पावर. जब प्रैक्टिकली परफॉर्म करोगे तो वो जो कोएफिशिएंट है वो डायरेक्टली पावर में जा रहा है या फिर नहीं भी जा रहा है, वो भी हमें चेक करना पड़ेगा. So that's why here they clearly emphasize where X and Y may or may not be equal to A and B. This expression is known as rate law. This law is known as rate law. Mathematically, this is rate law.
अब थियोरेटिकली क्या है तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। लॉ द मैथमेटिकली इक्वेशन रिलेटेड द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन रिएक्शन एंड द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट इन विच द कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज रेज टू द पावर विच मे और मे नॉट इक्वल टू द स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट इन अ बैलेंस केमिकल रिएक्शन। वंस अगेन पूरा का पूरा स्टेटमेंट एक बार डिस्कशन करते हैं। रेट लॉ, दस द रेट लॉ इज अ मैथमेटिकल इक्वेशन रिलेटिंग द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन एंड द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट इन विच द कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज रेज टू अ पावर विच मे और मे नॉट बी इक्वल टू द स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट इन अ बैलेंस केमिकल इक्वेशन। So in above equation K is the constant called the constant or the velocity constant or the specific reaction rate of reaction. It is defined as the rate of the reaction when the concentration of each term reactant is unity. So this is all about your rate law. अब ये जो may और may not sir ये अभी भी पता नहीं चल रहा है तो एक example के साथ discussion करते हैं शायद clear हो जाएगा। तो इन रेट लॉ जो मे और मे नॉट की बात थी वो एक एक इक्वेशन से प्रूफ करते हैं तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट H2 प्लस Cl2 गिव्स 2HCl। सो इन दिस रिएक्शन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H2 इज 1, Cl2 इज 1, तो रेट इज इक्वल टू के H2 रेस टू 1, Cl2 रेस टू 1। सो इन दिस सिनेरियो एक्स एंड वाई बोलो या ए एंड बी बोलो बोथ आर सेम, कोई फर्क नहीं होगा। बट सेकेंड इक्वेशन देखिए CH4 प्लस Cl2 गिव CH3 Cl प्लस HCl। सो रेट इज इक्वल टू CH4 रेस टू 1 Cl2 रेस टू 1 क्लियरली क्योंकि दोनों के कोएफिशिएंट 1 है कि नहीं है। बट एक्सपेरिमेंटली जैसे ही रेट ऑफ रिएक्शन मेजर किया जाएगा तो रेट ऑफ रिएक्शन है CH4 रेस टू 1 Cl2 रेस टू हाफ जस्ट बिकॉज ड्यूरिंग दिस रिएक्शन ओनली हाफ ऑफ Cl इज रिएक्टिंग। This HCl goes to in gaseous form, so this is independent. तो खाली half part ही chemical reaction में काम में आता है, half नहीं आता है। तो ये देखिए यहाँ पे था आपका 1+1 theoretically, तो ये मान लीजिए A and B, तो ये बन गया आपका X and Y. So A and X same है, but B and Y same नहीं है. So may not वाला example आ गया. So X and Y and A and B are not same in this reaction. एक और एग्जाम्पल सिंपल ऑर्गेनिक का रिएक्शन है हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर। नाउ हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर के अंदर जो H2O होता है वो इंडिपेंडेंट टू द कॉन्सेंट्रेशन होता है, मीन्स ओनली फ्यू ड्रॉप्स आर रिक्वायर्ड, 3-4 बूंद भी इनफ है इन द प्रेजेंस ऑफ H2SO4 और H+। हम लिखते कैसे देखिए CH3COCl2H5 प्लस H2O गिव CH3COH प्लस C2H5OH, हाँ के ना। मान लीजिए इसका कॉन्सेंट्रेशन 1, इसका कॉन्सेंट्रेशन मीन्स 1 mole is to 1 mole, 1 mole H2O का मतलब 18 ग्राम ऑफ वाटर। क्या ड्यूरिंग दिस रिएक्शन 18 ग्राम ऑफ वाटर चाहिए? नो, नेवर। ओनली फ्यू ड्रॉप्स आर सफिशियंट इन द प्रेजेंस ऑफ H+ मीन्स H2SO4 की 2 या 4 बूंद की प्रेजेंस में फ्यू ड्रॉप्स ऑफ H2 इज रिक्वायर्ड टू कैरीड आउट दिस केमिकल रिएक्शन। सो थियोरेटिकली हम क्या लिखेंगे, देखिए रेट इज प्रोपोर्शनल टू CH3COCl2H5 रेस टू 1 H2O रेस टू 1, मीन्स एस्टर का कॉन्सेंट्रेशन 1 एंड H2O का कॉन्सेंट्रेशन 1। बट एक्सपेरिमेंटली क्या होता है, एक्सपेरिमेंटली तो H2O की कॉन्सेंट्रेशन की जरूरत ही नहीं है, वो तो 4-5 बूंद ऐसे ही रिएक्शन में डाल दो, रिएक्शन हो जाएगा। 1 mole कभी भी नहीं चाहिए, 1 mole का माने 18 ग्राम ऑफ वाटर, 18 ग्राम ऑफ वाटर इज अप्रोक्सीमेटली 18 ml ऑफ वाटर, दिस इज टू मच। फाइन, सो रेट इज डायरेक्टली डिपेंडिंग ऑन ओनली एस्टर कॉन्सेंट्रेशन रेस टू 1 H2 रेस टू 0। तो ये देखो दूसरा एग्जाम्पल मे नॉट बी सेम, तो यहां पे भी एक्स एंड वाई एंड ए एंड बी मे नॉट बी सेम। नाउ नेक्स्ट टर्म डिस्कस करते हैं ऑर्डर ऑफ रिएक्शन।
So, order is the sum of the power of the concentration term of the reactant इन रेट लॉ। तो रेट लॉ के अंदर जो हमने पावर रिएक्टेंट के ऊपर रखा, दैट इज रेट इज डायरेक्टली डिपेंडिंग ए टू द पावर एक्स, बी टू द पावर वाई। दिस एक्स प्लस वाई इज नोन एज ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। वंस अगेन आई रिपीट माई वर्ड्स, इन रेट लॉ मैथमेटिकल स्टेटमेंट के अंदर रेट इज प्रपोर्शनल टू द ए टू द पावर एक्स, बी टू द पावर वाई। नाउ एक्स प्लस वाई इज नोन एज ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ऑर्डर इज द सम ऑफ द पावर ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन टर्म ऑफ द रिएक्टेंट्स इन रेट लॉ। इट इज एन एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी। वंस अगेन रेट लॉ भी एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी है। इट कैन हैव द वैल्यू ऑफ 0, 1, 2, 3 एंड सो ऑन, और फ्रैक्शन ऑल्सो। क्यों? क्योंकि एक इक्वेशन में हमने देखा था एक्स की वैल्यू 1 थी, वाई की वैल्यू हाफ थी, तो टोटल एक्स प्लस वाई करोगे तो क्या मिलेगा? 1 1/2। देखिए फ्रैक्शन, इट इज एप्लीकेबल टू बोथ एलिमेंट्री एंड कॉम्प्लेक्स रिएक्शन। अब ये एलिमेंट्री रिएक्शन क्या है, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन क्या है, वो हम नेक्स्ट सेशन में इन डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। टाइम बीइंग याद रख लीजिए। फॉर अ जनरल रिएक्शन, ए ऑफ ए प्लस बी ऑफ बी गिव सी ऑफ सी प्लस डी ऑफ डी। सो रेट आर इज इक्वल टू के ए टू द पावर एक्स, बी टू द पावर वाई। सो द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इज नथिंग बट द समेशन ऑफ पावर्स, दैट इज एक्स एंड वाई। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इज नथिंग बट एक्स प्लस वाई। इफ द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इज जीरो, if the order of reaction means x plus y is equal to 0, then it is called zero order reaction. If it is 1, then it is called first order reaction. If it is 2, then it is called second order reaction, and so on. So basically this is all about your order of reaction. ये order of reaction के derivation हमारे syllabus में, that is zero order, first order reaction with T1 half का मतलब हाफ लाइफ पीरियड। सो वो हम डिस्कशन करेंगे इन डिटेल नेक्स्ट सेशन में। नेक्स्ट टर्म इज मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन। द मॉलिक्यूलरिटी ऑफ रिएक्शन का मतलब क्या होगा? मीन्स नंबर ऑफ मॉलिक्यूल टेकिंग पार्ट इन अ केमिकल रिएक्शन, और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल डीकम्पोजेस एंड कन्वर्टेड इनटू प्रोडक्ट, और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कोलिजन एंड यू गेट द प्रोडक्ट। मेनी ए टाइम इन क्लास आई विल ऑलवेज से कि मैं कॉनिकल फ्लास्क के अंदर ए कंपोनेंट डाल के एंड उसके अंदर बी कंपोनेंट डाल के सिंपल देखता रहा हूं, तो क्या मुझे सी एंड डी मिल जाएगा? वंस अगेन आई रिपीट माय वर्ड्स, कॉनिकल फ्लास्क के अंदर मैंने कोई एक ए कंपोनेंट डाला और उसी के अंदर मैंने बी कंपोनेंट डाल दिया, तो बस, और डालने के बाद मैं सिंपल बैठा रहा और उसको देखता रहा, तो क्या मुझे सी एंड डी मिल जाएगा? नो, नेवर। मींस आपको कुछ टेम्परेचर, प्रेशर, सॉल्वेंट, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तब जाके रिएक्शन कैरिड आउट होगा। तो मॉलिक्यूलरिटी क्या बता रहा? मॉलिक्यूलरिटी का मतलब होगा एट अ पर्टिकुलर टाइम कितने मॉलिक्यूल डीकम्पोज होते हैं या फिर कोलिजन होते हैं, तब जाके प्रोडक्ट बनता है। तो विल स्टार्ट विथ मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन। सो मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन स्टार्ट विथ, इट इज द टोटल नंबर ऑफ रिएक्टिंग स्पीशीज कोलाइड साइमल्टेनियसली इन अ केमिकल रिएक्शन। इट इज अ थियोरेटिकल क्वांटिटी। वंस अगेन ध्यान रखिए, ये थियोरेटिकल क्वांटिटी है, दिस इज नॉट प्रैक्टिकल वन। इट कैन नॉट बी जीरो, ऑब्वियसली। It cannot be fractional. It can have the value of 1, 2, 3, etc. Once again, it is the total number of reacting species collide simultaneously. Means, आप सभी को पता है, जब तक reactant एक दूसरे के साथ collision नहीं करेंगे, तब तक product form नहीं होगा. So, for a fruitful product, collision is required. जब तक fruitful collision नहीं होगा, you don't get any product. तो कितनी स्पीशीज कोलिजन करती है वो यहां पे हमें देखना है। सेकेंड पॉइंट, इट इज अ थियोरेटिकल क्वांटिटी।
थर्ड पॉइंट इट कैन नॉट बी जीरो ऑब्वियसली एंड नॉट बी अ फ्रैक्शन इट वैल्यू ऑलवेज 1, 2, 3. इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर द एलिमेंट्री रिएक्शन. इफ द मॉलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन इज 1, तो दैट इज एंटाइटल्ड एज अ यूनिमोलिकुलर रिएक्शन. एग्जाम्पल इज NH4NO2. देखिए 1 मॉलिक्यूल है जो डिकम्पोज होगा, कन्वर्ट हो जाएगा N2+H2O में. एग्जाम्पल इज डिकम्पोजिशन ऑफ एमोनियम नाइट्रेट. सेकेंड, इफ द मॉलिकुलरिटी ऑफ रिएक्शन इज 2, विच इज कॉल्ड बायोमोलिकुलर रिएक्शन. एग्जाम्पल इज 2HI गिव्स H2+I2, दैट इज कॉल्ड बायोमोलिकुलर. मीन्स 2HI मीन्स 2 मोल टेकिंग पार्ट इन अ केमिकल रिएक्शन एंड यू गेट H2+I2. वन मोर एग्जाम्पल, ट्राइमोलिकुलर रिएक्शन, 2NO+O2 गिव्स 2NO2. 2NO12 एंड 1O2, टोटल 3 मॉलिक्यूल कोलिजन होगा तब जाके 2NO2 बनेगा, तो दैट इज कॉल्ड ट्राइमोलिकुलर रिएक्शन. सो ओनली 1 मोल इज टेकिंग पार्ट इन अ केमिकल रिएक्शन. रिएक्टेंट 1 है, यूनिमोलिकुलर. इफ 2 मोल्स देन बायोमोलिक्यूलर. 2+1 3 मॉलिक्यूल्स इज टेकिंग पार्ट इन अ केमिकल रिएक्शन, ट्राइमोलिकुलर रिएक्शन. नाउ व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एंड मॉलिक्युलरिटी. 2 मार्क के अंदर कई बार स्कूल टेस्ट के अंदर पूछा गया क्वेश्चन. गिव द बेसिक 2 पॉइंट डिफरेंस ऑफ ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एंड मॉलिक्युलरिटी. इट इज द सम ऑफ द पावर ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन इन टर्म्स इन द रेट लॉ एक्सप्रेशन, व्हाइल इट इज द टोटल नंबर ऑफ रिएक्टेंट स्पीशीज कोलाइड साइमल्टेनियसली इन अ केमिकल रिएक्शन. इट इज एन एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी, इट इज एन थियोरेटिकल क्वांटिटी. It can be a zero or fractional. It cannot be zero or cannot be a fractional. It is applicable to the both elementary as well as complex reaction. This is only applicable to the elementary reaction. So this is all about your today's session. Molecularity ke baare mein padha, order of reaction ke baare mein padha, and rate law ke baare mein padha. Next session hum start karne wale hai what actually means by elementary reaction. What actually means by complex reaction. So this is all about from today's session. Thank you so much.